बोट एडोप्स 191G 10th ऑफ जून को लॉन्च होने वाला है। भी 1500 रुपीज़ की प्राइस पर में इसी वीडियो में बताऊंगा आपको उसको बाई करना चाहे या फिर नहीं बाई करना चाहे। उसके अंदर आपको 6 एम की ड्राइवर मिलता है जो कि इसी प्राइस पर उस हिसाब से मैंने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था। हाँ, गेमिंग आप कर सकते हो, बिफ्ट मोड मिलता है 65 एम के लिए, लाइटन फिजिंग के लिए मिल जाएगा। बाकी बैटरी बैकअप अच्छा खासा है, 30 वॉट फिजिंग के लिए मिल जाएगा। बाई क्या करना चाहिए? नो, यू शुड नॉट बाय दिस ईयरबड। ओके, कंपैरिजन वीडियो आपको अनबॉक्सिंग चैनल पे मिलेगा, आप उस चैनल को जाकर चेकआउट कर सकते हो। बट उसको मत बाय करना क्योंकि उसके अंदर अच्छा साउंड नहीं है। उससे ज़्यादा बेटर आपको बोट एडोप्स 105 देखने के लिए मिल जाएगा। बाकी वीडियो पसंद है लाइक कर देना, चैनल पर सब्सक्राइब कर देना, फिर आप देख लो फॉलो करके जरूर रखना।